अगर आपको भी लगता है कि बुगाटी कार्स बनाती है तो इस वीडियो के बाद आप खुद बोलोगे कि बुगाटी कार्स नहीं बनाती बल्कि बवाल बनाती है, क्योंकि बुगाटी का न्यू मॉडल शिरॉन सुपर स्पोर्ट 300 प्लस जो कि दुनिया की सबसे तेज चलने वाली कार है, इसकी टॉप स्पीड है 490 किलोमीटर पर आवर। इस कार में W16 8 लीटर इंजन लगा है जिसमें ऑलमोस्ट 1580 घोड़ों की ताकत है और ये 2000 किलो की कार सिर्फ 2.3 सेकंड्स में 0 से 96 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पकड़ लेती है और सिर्फ 9 मिनट में अपने 100 लीटर के फ्यूल टैंक को खत्म कर सकती है। अब बताओ कार है ये, बवाल है ये, और इस बवाल की कीमत 3.9 मिलियन US डॉलर्स है। इसीलिए